नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारी चैनल संजीवनी बूटी पे। अगर आपको हमारी चैनल के वीडियो देखना पसंद करते हो तो हमको सब्सक्राइब करें, ये बिल्कुल फ्री है, और बेल बटन की इमेज पर क्लिक करें जिससे कि आपको हमारी नई वीडियो अपलोड होते ही नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। आयुर्वेदिक टोटके, हेल्थ केयर से जुड़ी बातें और फिटनेस टिप्स जैसी बहुत सारी इंटरेस्टिंग बातें आपको इस चैनल के जरिए मिलती रहेंगी। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं सर्दी, खांसी या जुकाम को दूर करने के उपाय एवं नुस्खों के बारे में। सर्दी और खांसी को दूर करने के लिए घरेलू उपाय: शहद, दालचीनी और नींबू का मिश्रण। यह भी सर्दी खांसी दूर करने का एक प्रभावी औषधि है। आप इन तीनों तत्वों को मिश्रित करके एक सिरप बना सकते हैं। इससे आपको सामान्य सर्दी और खांसी से लड़ने में काफ़ी आसानी होती है। इस सिरप को बनाने के लिए सबसे पहले एक कढ़ाई लें और उसमें थोड़ा सा शहद डालें। शहद को तब तक डालते रहे जब तक कि आधी कढ़ाई भर ना जाए। इसके बाद एक डबल बॉयलर का प्रयोग करें और शहद को पतला बनाने का प्रयास करें। उसमें थोड़ा सा नींबू और दालचीनी मिलाएं। इस सिरप का सेवन अपने बच्चों को करवाएं तथा उन्हें सर्दी, खांसी और जुकाम से बचाए रखें। ब्रांडी और शहद। सामान्य सर्दी और खांसी से लड़ने के लिए आप शहद और ब्रांडी का भी प्रयोग कर सकते हैं। ब्रांडी से आपकी छाती गर्म रहती है और इससे शरीर के ताप को बढ़ने में काफ़ी मदद मिलती है। इसी के साथ साथ शहद में कफ से लड़ने के प्राकृतिक गुण मौजूद होते हैं। अंततः जब ये ब्रांडी के साथ मिश्रित हो जाती है तो इसका प्रभाव काफ़ी अच्छा होता है। इस मिश्रण के मदद से आप आसानी से सर्दी, जुकाम से प्रभावी रूप से निपट सकते हैं। तुलसी, अदरक और काली मिर्च की चाय। सर्दी जुकाम का शिकार होने पर आप अपने लिए मसालेदार चाय भी बना सकते हैं। इस चाय को बनाने के लिए इसमें तुलसी, अदरक और काली मिर्च डालें। यह तत्व इतने प्रभावित है कि इनके सेवन मात्र से आपको अंदर से काफ़ी आराम मिलता है। इन तत्वों को चाय के साथ मिश्रित करने से सर्दी और खांसी की समस्या से निजात मिलती है और इस तरह आपको आराम प्राप्त होता है। सरसों से पैर धोना। सर्दी और खांसी से निजात पाने के लिए अपने पैरों को आप सरसों के स्नान का अनुभव भी करवा सकते हैं। इसके लिए एक पात्र में पानी लें और उसमें 1 चम्मच सरसों का पाउडर मिलाइए। इसे 1 लीटर गर्म पानी में मिश्रित किया जाना काफी आवश्यक है। सरसों पैर में रक्त संचार में सहायक होता है और इससे नाक बंद हो जाने की समस्या से छुटकारा मिलता है। सर्दी जुकाम के कुछ देसी इलाज: हल्दी पाउडर, अदरक पाउडर और 1 बड़ा चम्मच शहद मिलाकर उसे खाइए। यह खांसी के इलाज के साथ साथ शरीर के दर्द और सिर दर्द से भी राहत देता है। गर्म पानी की भाप सूंघना भी जुकाम का इलाज करने में मदद करता है। गर्म पानी में 1 चुटकी नमक मिलाकर गरगरा करने से गले का दर्द कम होता है। दिन भर गर्म चाय, कॉफी या गुनगुना पानी पीते रहे। चाय बनाते समय उसमें तुलसी के पत्ते, अदरक और काली मिर्च डालें। यह चाय जुकाम और खांसी में राहत देती है। तो दोस्तों, ये थी हमारी जानकारी सर्दी, खांसी और जुकाम को दूर करने के घरेलू उपाय के बारे में। दोस्तों, आप अपने सुझाव इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। इस वीडियो को लाइक कीजिए तथा अपने दोस्तों के साथ शेयर करना न भूलें। धन्यवाद।